सिर्फ एक चेरी आपका दिमाग हिल जाएगा। ये लाल क्या है और इसको खाने से खांसी क्यों आता है, इसमें सच्चाई जानकर आप चौंक जाओगे। चेरी का लाल रंग एंथोसायनिन नाम के पावरफुल पिगमेंट से बनाता है जो इसे चमकदार बनाता है। यही लाल रंग एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है जो शरीर को बीमारी से बचाने में मदद करता है। प्रकृति ने चेरी को इसलिए लाल बनाया ताकि पक्षी और इंसान इसे दूर से देखकर पहचाने। चेरी जितनी ज्यादा गहरी लाल होती है उतनी ज्यादा पोषक तबीयत होती है। कुछ लोग चेरी खाने के बाद खांसी इसलिए होते हैं क्योंकि उन्हें हल्की सी फूड एलर्जी हो सकती है। इसमें मौजूद कुछ प्राकृतिक प्रोटीन शरीर के इम्यून सिस्टम को ज्यादा एक्टिव करता है। जिन लोगों को पोलन से एलर्जी होती है उन्हें चेरी से भी रिएक्शन हो सकता है। कभी कभी ठंडी के तासीर की वजह से गले में खुजली या खांसी भी महसूस होती है। पकी हुई चेरी खाने से एलर्जी का खतरा और कच्ची से कम होता है क्योंकि हर लाल चीज सिर्फ खूबसूरती नहीं असरदार भी होती है।